आप कितना भी बढ़िया शूट कर लो, क्योंकि नॉइस तो आपकी वीडियो में कहीं ना कहीं से आ ही जाएगा। प्रीमियर प्रो में इसको एडजस्ट करना बिल्कुल ईजी है। क्लिप इंपोर्ट करना है और इफेक्ट में आके डिनोइस इफेक्ट अपनी क्लिप पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। आपका क्या पता इससे काम चल जाए। अगर थोड़ा बहुत नॉइस आ रहा है तो आपकी ऑडियो क्लीन हो जाएगी। फिर भी अगर आपको नॉइस का इश्यू आ रहा है तो आप इस प्रोसेस को भी कर सकते हो। इतना करने के बाद भी अगर आपका ऑडियो क्लीन ना हो तो इसका सोल्यूशन फिर आप अपनी क्लिप को MP3 में एक्सपोर्ट कर लो और फिर आ जाओ एडोबी की पॉडकास्ट वेबसाइट पे। यहाँ पे आप अपनी क्लिप को इंपोर्ट करो, उसके बाद में आपको मिल जाएगा क्लीन ऑडियो।